नहीं नहीं नहीं, इधर ही वाले ने मारा, गाड़ी वाले पे तो मैं एम कर रहा था। स्कल बूम। खाजा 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 खाजा। अबे एक बंदा बचा है, एक बंदा बचा है, वही स्कल बूम, इसी ने मेरे को मारा। अब देखो तुम्हारे भाई का 1v4। पीछे मत जा, कहाँ जाएगा? अच्छी फिनिश करेगा अपना। ड्रेस ले लिया अर्जुन, देखो बहुत मस्त अंदर हो से रहा आ रहा है, वो अंदर से आ रहा है। ये आया, यही है स्कल बूम। अरे अरे अरे। तो स्पॉट ठीक है। आएगा क्या ये चाह रहे हो अर्जुन? वो रहा दिख ये रहा है। से खाना। अभी कार 98 सेट हो गया अर्जुन, और ये बूम। अबे एक और बार पीक और ये गया। हेल्थ भी नहीं है मेरे पास। उसके पड़ी कहा 98 आ रहा है वो। ओपन से रश कर रहा है। अबे क्या घंटे आस क्या गवार है। कुक करके फेंकना, परफेक्ट। वहाँ यहीं फट जाएगा देख। नहीं नहीं, सही फटेगा। हाँ गया। बूम। अरे अरे बोला ना मैं, देखो उसके हाथ में मौली था, बेचारा मौली फेंक रहा था। 1v लूट जाके। हेलो 1v4 देख लिया बच्चों। क्या गवा, यहीं भी खा जाएगा तू। ये खाया। अब रोकेगा ये। सब बॉट बचे हैं क्या बे? मैं होता तो खत्म था ये। अभी भी नहीं बचेगा अर्जुन, छोड़। नेट डाल दे। ये यहाँ से थोड़ी नेट जाएगा, या जाएगा? अब इसको एक बुलेट मारा बे, बस क्या गवार है। वो भी ढंग से नहीं लगा। आ रहा है वो। नीचे ही है वो रहा, देख नेट को करके फेंक दे सामने। वो देख गवार को देख। टीपी की कहाँ ले रहा था ये? देख वो देख। अरे दो दो हैं, दो दो हैं। इसको ग्रेनेड फेंक दे अर्जुन। नहीं अभी एडब्ल्यू निकालेगा देख। अभी एडब्ल्यू है बे अर्जुन। अरे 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 लोग ऐसे ही जा रहे सामने हैं से बे, नहीं, गवार लोग। सामने से नहीं। नेट कुक करो डाल दे, नेट कुक करो डाल दे। नेट कुक कर। खत्म है। हाँ खत्म है। खत्म। गया। बोला ना ये अबे बॉट लोग। एक बचा होगा शायद, देखना। पर यहाँ हाँ देखो रहा। हाँ, मशीन गन ले गया अर्जुन। ये सब नॉक क्यों हो रहे हैं बॉट बस। लोग हैं बे। वो देख स्मोक किया। उसके ऊपर बंदा गया होगा हाँ बचाने। तेरे पे आया मौली। तेरे पे आएगा अर्जुन, मौली ऐसे बैठा है मजे में यहाँ। अबे कहाँ से मार रहा है मौली? नहीं पता, वो नीचे देखना। तेरे को किल मिल गए ना तीनों? नहीं भाई, मिला मिला मिला। मिल तो फिर गए। क्यों रो रहा है। ऐसे नहीं ना नहीं, एक बंदा और है बचा इनका। है ना। वो लास्ट बंदा है वो इनका। मौली क्या मेरे पे? अब लेकिन वहाँ पे स्मोक किसने किया फिर? वही जो बंदा था जो मौली क्या मेरे पे अभी। उसी तरफ उसने होगा ना बंदे फिर को वो। नहीं बचाया। बचा नहीं पाया। गाड़ी आई सामने से, बाना उसमें रुकेगी। नहीं रुकी, तेरे पे ही आ रही है अर्जुन के सीधा। पास हाँ रुकी। एयर ड्रॉप कर दिया। दो बंदे हैं। हमारा अर्जुन कोई नेड कुकर और फेंक दे, नेड कुकर फेंक दे नीचे। हो रहा है। तेरे पे नेड कर रहा है, मौली कर रहा है, मौली कर रहा है। देख फेंक भी नहीं पाया वो, एक नेड आ रहा है अब। तू नेड देखिए, लेटा, ये लेटा, राइट में लेटा है अर्जुन, राइट में लेटा है बंदा नीचे, यहीं जस्ट यहीं, जस्ट यहीं। ये आगे वाली घास में अभी यहीं था वे। हाँ ये रहा। ये उनका टीममेट था। हाँ वही लास्ट वाला। सामने नेड कुक करके फेंक दे।
घर में। ये क्या, ये कुछ जा देख, देख, छक्के वो अबे बंदा, पीछे से पड़ा, पीछे से खा मारा। रहा है। पीछे से पड़ा बे, हट। तेरे को ओपन में नहीं रुकना है ना। Enemies ahead! लेवल 2 वेस्ट चाहिए तो लेवल 2 वेस्ट आके ले ले। गंदे नहीं है बे, एक ही है बस। देखता हूँ, आया यूएमपी इधर मेरे पास, आ जल्दी आ। भाई काम है। Enemies ahead! क्या रख दो? क्या?
अर्जुन मेरे साथ आ। किल चोरी करने नहीं बोला था। अबे फ्लेयर का एमो नहीं उठाया था। फ्लेयर का एमो तूने उठाया? मेरे पास एमो नहीं है। कार है, वाह क्या गवार है। मैं खुलने में जाता है। बंदा कहाँ है? कवर पे रुक, मैं आ रहा हूँ। गाड़ी तक पहुंच पाऊंगा कि नहीं? भाई अकेले अकेले जा रहा हूँ। कहाँ है पहले बोल। स्मोक कर। मेरे पास नहीं Enemies है। ahead. नंबर 3 स्मोक कर। उसके अंदर है अर्जुन। मारा मैं भी। तो क्या गवार है बे अर्जुन दूल्हा। आगे आगे बंदा, जल्दी जल्दी भाग यहाँ से। नंबर 3 फॉल बैक करो। भाई जो किया तुम्ही ने किया, अकेले अकेले जा रहे। भाई इधर आ जाओ, ऊपर कैंप करते हैं, आ जाओ। ये समझ रहे हैं, अभी उस तरफ ही। ब्रोकन वॉल है में है। ब्रोकन वॉल में है। Enemies ahead. वो बम फेंक रहा है। भाई मेरे पास मत था। ब्रोकन वॉल देख देख, दो बंदे देख। ना ना ना, वो इसको नहीं दे। मेरा भाई तो 6 एक्स्ट्रा किसे कंट्रोल कर भाई। मिनिट तो यार किसी गुली 10 टी। भाई पहली बार गोजा में 6x। भाई मालूम है तेरे पास आऊँ मैं। भाई ये लोग फ्लैंक मार सकते हैं, देख लेना। ओ भाई भाई, कहाँ पे मार कर। Enemies ahead. घर पे पुश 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 हिम। ओ नाइस यार। ऑल डेड। हीलिंग नहीं है भाई, पहले हीलिंग लूटेंगे। दाड़न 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 दाड़न। या डीपी टले।
6x था यहाँ वैसे. Let's go. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead.
Enemies ahead. Enemies ahead. भाई वो पीक कर रहे हैं, उनको मार, हेडशॉट दे, उनकी हेडशॉट दे। आओ आओ घर ले। आगे के घर में चल। अरे यार चोटियों ने फोटो को छान ना। किट लगा। अरे क्या कर दिया यार। चल एक को नॉक करके आ जाऊं। ओ पीछे ही है। ओ ठीक है भाई। भाई प्लेस चेंज करते हैं भाई, फिर प्लेस चेंज करके भागते हैं। मोरास कर दिए उन लोगों ने, जल्दी से हील कर। वहीं ना तो यहाँ पे छोटा तो आगो सीढ़ी डाले देखी नो। आ देखो आओ। तो रास्ता यार अबे कहाँ गलू? दो टका दे ले। आई गेलो। नाइस नाइस, वो रिवाइव देगा अभी। दो लोग के नॉक कर। अच्छा खेल रहा तू, उसने तुझको गाली कैसे दी यही तो मुझको लग रहा है। अरे भाग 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 भाग। नाइस। तुम सफल दे ले। अरे कितना नेट कर रहे साले। संभल के Help! Help! क्या लगा? क्या करे क्या साले। मतलब बिजॉन से माय लास्ट चांस। ओके ड्रिंक्स भाई जॉन में निकल, जॉन में आगे चल। ठीक है, हीलिंग उठा थोड़ी मेरे लिए, हीलिंग उठा। वो दे दे आगे दे ले कि पूरे यार 4 लोग बाकी एक स्क्वाड ऊपर सोए हुए हैं दोनों, लेट के संभल के तो यार दो लोग भाई दिखा। ये माना दीपी मार बस मार भाई बैग राइट में घर में चल। चिकन तो हो गया भाई। कौन